हाय गाइस एंड वेलकम टू चुटकुलास किचन। आज हम बनाएंगे नूडल्स। तो टेस्टी पतंजलि आटा नूडल्स बनाने के लिए आपको चाहिए मैगी, क्योंकि इस मजाक को कोई नहीं खाता। अपने सेहत की तरह इन इंस्ट्रक्शंस को भी इग्नोर करें, क्योंकि फॉलो करके भी कौन सा ही फोटो जैसा बनना है। लगना तो वैसे ही जैसे मैगी को जुलाब हो। एक ओवरसाइज्ड कढ़ाई में मूड अनुसार पानी डालें और फिर उबालकर उड़ा दें। 2 मिनट ऑलरेडी हो चुके हैं एंड आपका कट चुका है। फिर डालें कंजूस मसाला जो कभी काफी नहीं होता, और नूडल्स और कॉर्न, बिस्किट, नींबू, नारियल, चटनी, सफेद नमक, पीला नमक, काला नमक भी क्योंकि हम रेसिस्ट नहीं है, भुजिया, अफ्रीका सॉस, मूंगफली, हाजमोला, और मन करे तो खुद को भी डाल ही दो। आजकल ना मैगी ऐसे ही खाई जा रही है।